إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد فقال الله تعالى عز وجل في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وبعد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبكوا أحد فما عليك إلا نبي والصديقين والشاهدين رواه البخاري أما بعد كما أمكاري في الله باقه لا شريك له كلا خزباه جو تمام جہاں کو پالنے والا اسے بنانے والا رزق دینے والا اور ہمیں امہ کی مسلمہ میں بھیجنے والا ہے اور گرگ و سلام و آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس کی اتباع اکاک ہم پہ فرض کی گئی ہے جو خاتم النبیین ہیں رحمت للعالمین ہیں اور ان کے تمام اصحاب پر جن کو ہمارے لیے رول ماڈل بنایا گیا ہے اسوہ حسنہ بنایا گیا ہے کہ تم ان کی سیرت پہ چلو گے کو کامیاب ہوگے اور تمام ان پر سلام کی ہو جن کے وجہ سے آج یقین ہم تک پہنچا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے ہمارے اسلام کے دوسرے خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت دیکھنے کی کوشش کی ہے ہم نے پوری سیرت نہیں دیکھی دیکھنے کی کوشش کی ہے آج اس سیرت کی مبارک کے آخری حصے میں آ چکے ہم اور وہ ہے آخری لمحات عمر فاروق کے یہ آخری لمحات بہت اہم ہے اس کے اندر بھی کچھ فکر کچھ سبق ہمارے لیے چھپے ہوئے ہیں غور کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں صبح کا وقت تھا صبح کی کرنیں آ رہی تھی رات کا ابھی بھی اندھیرا باقی تھا فجر کی نماز کے لیے صفیں بن چکی تھی اور دشمن قاتلان عمر کا قاتل صف میں چھپ کر کھڑا ہوا تھا عمر بن خطاب نماز کے لیے آ رہے تھے لیکن یہ واقعہ دیکھنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی جستجو اور خواہش کتنی کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گواہ ہے انہوں کہتے ہیں اے اللہ انہوں نے اپنے الوی کا حج کے وقت کی اگوا کی مینا سے نکل کر انہوں نے اگوا کی اے اللہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں میری عمر ہو چکی ہے میری طاقت ختم ہو گئی ہے اب مجھ میں وہ طاقت نہیں ہے جو میرے میں جوانی میں وہ طاقت تھی اسلامی خلافت کا دائرہ بہت وسیع بہت بڑھ چکا ہے یعنی خلافت بہت آگے تک کی پھیل چکی ہے جیسا ہم جانتے ہیں آج ہی دنیا پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت بہت بڑی ہو چکی ہے اس سے پہلے کہ میں اس ذمہ داری کے بوجھ کے لے گب جاؤں اس ذمہ داری کا بوجھ میں نہ اٹھا سکوں اے اللہ مجھے کو اٹھا لے کتنا خوف انہیں اس ذمہ داری کا اگر میں یہ ذمہ داری اللہ نہیں اٹھا سکتا کچھ سے پہلے مجھے اٹھا لے یہ میرے حق میں بہتر ہے یہ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گواہ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی یعنی ہماری ماں حفصہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کے اور کہتے ہیں اے حفصہ میری ایک دل کی خواہش ہے کیا ہے وہ خواہش غور سے سنیے اس خواہش کو اس خواہش میں گو باقی ہے دونوں بھی ناممکن ہے سوچ ہماری ذہنیت کے حساب سے دونوں باقی ناممکن ہے پہلی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہ کر کے اے اللہ میں اے حفصہ میری اللہ سے گواہ ہے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت دے اور دوسری گواہ یہ ہے کہ مجھے رسول کے شہر میں شہادت ہو دونوں بھی باقی ناممکن شہادت کیا مدینے میں رہ کر ہو سکتی ہے مدینہ کو حرم ہے وہاں پر صحیح جنگ نہیں ہو سکتی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے ابا جان یا ابکی لوگ کہتے ہیں کہ شہادت کو جنگ کے میدان میں جانے سے ملتی ہے پھر یہاں شہادت کیسے ملیں گی جب کہ یہاں پہ کوئی جنگ بھی نہیں ہوں گی اور مدینہ میں آپ صحیح کیسے ہوں گے شہادت ناممکن ہے مدینہ میں رہتے ہوئے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں کہا مجھے امید ہے اللہ رب العزت میری یہ خواہش کو پورا کریں گا اتنا اللہ سے دعا کی انہوں نے کہ اللہ میری یہ خواہش پوری کر دے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا میں نے آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے جو صحیح بخاری کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار احد پڑھ کے
और हक पहाड़ी पहाड़ी हलने लगी वो उसके अंदर जान की वो हल गई थी। को अहक जब हल रहा था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उस भी को अहक अहक साबिक गया रुक जा हक रुक जा हल मत। फिर कहा फमा अलैका इल्ला नबी कुछ पर एक नबी है वस्सिग्गीक और एक सिग्गीक है यानी अबू बकर सिग्गीक वस्सुहगा और कुछ पर को सही है। और उस वक्त उमर रज़ियल्लाहु कालान और उस्मान रज़ियल्लाहु कालान किस वक्त कोई साथ न था यानी उमर रज़ियल्लाहु कालान और उस्मान रज़ियल्लाहु कालान हूँ दोनों सही होने वाले के रसूलल्लाह ने निशानी गे चुके थे। आइए अब हम देखते हैं उसके आगे फारूक सबसे बड़े फारूक उमर रज़ियल्लाहु का ख्वाब। आप कहते हैं कि मैंने ख्वाब देखा जिस ख्वाब के अंदर मुझे मुर्गा मुर्गा चोंच मार रहा है गोकिन उसने चोंच मारी मुझे मुर्गे ने मुझे ख्वाब में चोंच मारी। को कहा इसकी काबिल ये है कि मैं अजमी यानी जो अरब के बाहर से आदमी आया हुआ हूँगा उसके हाथ को कत्ल किया जाऊँगा। पहले से उन्होंने अपनी काबिल भी कहा कि मुझे सही किया जाएगा और ये अजमी होंगा। इसी का उन्होंने गुआ भी की कि अल्लाह मुझे उठा ले। उन्हें वो कह के है कि मेरी छक्की हिस जो हमारे सिक्स सेंस कह के है हजरत उमर कह के है कि मेरी छक्की हिस ये बात कह गई है कि मेरा वक्त आ चुका है मैं शहीद होने वाला अल्लाह की राह में। हुआ भी यही। आइए अब हम आखिरी लम्हात में आके आखिरी फज्र सहागत का वक्त खक्काब का वक्त आखिरी फज्र पर गए हैं उमर बिन खक्काब नमाज खड़े हो गई है। ये वो वक्त था जब फारूक आजम सुजाग के भरपूर चश्मा गिलेरी का भरपूर चश्मा खिलाफत जिसने ऐसी रसूल की संभाली जिससे रोम और फारस के कक्कों को हला गया खिसरा के खजानों के नीचे आ गए मस्जिद अक्सा को फतह कर लिया। इस फारूक आजम का आखिरी वक्त आ रहा है फजर की नमाज के लिए सफ़े बन चुकी है। पका नहीं है कि जहाँ पर फारूक खड़े हुए उसी के बाजू उनका खाकिल भी खड़ा है अंधेरा है मस्जिद के अंदर अंधेरे में वो खाकिल खंजर लेके खड़ा हुआ है जालिम खाकिल अल्लाह की लानत हो उसके ऊपर। फारूक आजम नमाज के लिए खड़े हुए कहा अल्लाह अकबर क्या के हाथ बांगा सूरह फातिहा तिलावत की उसके बाद सूरह यूसुफ की तिलावत की। सूरह यूसुफ उमर बिन खक्काब को बहुत पसंद था और यहाँ का कई शायक पर पहुँचे वकवल्लानु मकालु या सफा अला यूसुफ व यबज़्ज़क ऐनहु मिन अलहुज़्न फहुवा कज़ीम। सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 84 की तिलावत की और रोने लगे हिचकियों से रोने लगे। साहबा इकराम कह के कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब यह आयत तिलावत की आप रो गए थे पूरी मस्जिद रो गई थी यहाँ तक के मस्जिद के आखिरी सफ में से रोने की आवाज़ आने लगी इतना उस आयत को समझ गए थे ये लोग उस आयत का ये मतलब था और मुँह फेंक लिया किन से यूसुफ अलैहिस्सलाम के उन भाइयों से मुँह फेंक लिया जिन्होंने कहा कि यूसुफ को भेड़िया खा गया मुँह फेंक लिया और कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने ये कहा हाँ यूसुफ तेरा गम मुझे खा रहा है और उनकी आंखें गम के मानी सफ़ेद हो चुकी यानी वो अंधे हो चुके याकूब अलैहिस्सलाम उनकी रोशनी छीनी जा चुकी है और वो गम में गुबे हुए अपने गम को छुपा गए थे। ये आयत पढ़ के उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रो पड़े रो गए थे। उसके बाद अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में गए। उस जालिम अबू लुलू फेगोस ने उमर बिन खक्काब के ऊपर 6 से 7 बार उनके ऊपर वार किया जिससे उनका पेट फट चुका था। अल्लाहु अकबर रुकू में है मस्जिद में एक को भी नहीं मालूम अमीरुल मोमिनीन के साथ क्या हुआ। ये वो कौम थी जिसके जिस्म पे कीड़े घोप के जाके जिसके जिस्म में कलवार से उनके पैर काट के जाके नमाज में होके कोई उनको होश नहीं होगा अल्लाह के सामने खड़े हुए कैसा हमें तकलीफ का एहसास हो। और आज हम बाजू में मकरी को हमें अफसोस ये होता है मकरी मुझे काट को नहीं लेंगी। और यहाँ उमर बिन खक्काब के पेट के अंदर 6 बार उसने खंजर मारा अबू लुलू ने और एक भी साहबी को एहसास न हुआ कि उमर बिन खक्काब गिर पड़े ज़मीन के ऊपर। आखिर में उमर बिन खक्काब ने क्या किया अब्दुर रहमान इब्न औफ को आगे खींच गया और अब्दुर रहमान बिन औफ ने जब तिलावत की को उस वक्त उमर बिन खक्काब की आवाज़ आ रही थी और वो गिर के वक्त ये कलिमा पढ़ रहे थे सूरह कौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 129 हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु
अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, मैंने उस पर भरोसा किया और वो बड़े अर्श अज़ीम का मालिक है। यह आयत की इलावा की और आप गिर पड़े। अब्दुर रहमान इब्न औफ ने नमाज मुकम्मल कराई और सफ़े बेचैन होने लगी कि हमारे अमीरुल मोमिनीन की आवाज़ क्यों नहीं आ गई है। इमाम चेंज हुआ को पका को चलका है ना, हमें अमीरुल मोमिनीन की खिड़क कहाँ गई, सफ़े बेचैन हो गई है, पर एक की भी हिम्मत नहीं अल्लाह के सामने सहले। उमर बिन खक्काब उसी हाल में गिरे गए, नमाज मुकम्मल की गई, देखा गया उमर बिन खक्काब गिरे पड़े हैं, उनके पेट में से खून बह रहा है, पेट टका हुआ है। उमर बिन खक्काब होश में आए, पूछा मुझे किसने मारा। कहा अबू लुलू फेरोज ने मांगा। उमर बिन खक्काब ने कहा अल्लाह के लाख लाख शुक्र है, क्यों, तूने उसके हाथ को मुझे शहादत का मौका दिया है जिसने तेरे सामने एक भी सजदा नहीं किया। वो काफिर था, उसने अल्लाह के सामने सजदा नहीं किया, अल्लाह का शुक्र गुजार कर गए हैं। और कहा अजमी ने मुझे मांगा है। क्या ख्वाब था उमर बिन खक्काब का कि मुझे अजमी मांगेगा, क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक को क्या कहा, कहा हक ठहर जा कुछ पर सहीक भी है। उमर बिन खक्काब सही घर सलाम की उमर बिन खक्काब की जैसी शख्सियत पर। उसके बाद उमर बिन खक्काब ने दूसरा सवाल क्या किया, इब्रा खा इस वाक़े में, कहा क्या मैंने नमाज मुकम्मल कर ली, फजर की नमाज पढ़ रहे थे, पहले रुकू में के पेट काट दिया गया, खून बह रहा है, और कहा क्या मैंने फजर की नमाज मुकम्मल कर ली। साहबा ने कहा नहीं या अमीरुल मोमिनीन। कहा अल्लाह मुझे काफिर दे कि मैं फजर की नमाज को मुकम्मल कर लूँ। इतना गर्क आखिरी लम्हात में फजर की नमाज। आज हमारी ये हाल है, एसी है, फैन है, फुल स्पीड में ब्लैंकेट होकर हम मस्क सो गए, हमारी फजर 9 बजे होती है, और ये उमर बिन खक्काब जिनका पेट कट चुका है वो फजर की फिक्र में है, बिन नमाज की फिक्र में, मौत सामने खड़ी है, मलिकुल मौत उनके ऊपर खड़ा है और उनकी फिक्र नमाज की है, ये नहीं पूछा मेरी बीवी कैसी है, मेरा बच्चा अब्दुल्ला इब्न उमर कैसा है, उसकी बीवी कैसी है, मेरे माल और दौलत कैसा है, मेरी हुकूमत कैसी है, मेरी सल्तनत कैसी है, मेरे बाद किसको खलीफा बनाया जाएगा, ये नहीं कहा। कहा को क्या कहा, क्या मैंने नमाज मुकम्मल कर ली की, कुछ फिक्र नहीं दुनिया की, बस अपने रब से मिलना है। और क्या कहे, अल्लाह मैं चाहता हूँ कि मैं जब कुछ से मिलूँ कि नमाज मुकम्मल कर बात मिलूँगा, लेकिन ऐसा हो ना सका। उमर बिन खक्काब के लिए शरबत का प्याला लाया गया कि उमर बिन खक्काब पीएंगे को आराम मिलेगा, जब वो पिए तो अल्लाह की कसम उनके पेट में से वो शरबत बाहर आ गया। यह है उमर फारूक, शरबत बाहर आ गया, इतना बुरी कह पेट काका गया, फिर भी नमाज की फिक्र, गुग लाया गया कि गुग पीएंगे काका कहेंगे। गुग का जब प्याला उनके करीब ले जाया गया, उन्होंने पिया उसको, वो भी पेट से उबल के बाहर आने लगा। इतना बुरी कह उन्होंने काका, उसमें भी फिक्र क्या है, क्या मैंने अपनी नमाज मुकम्मल की है। कुर्बान जाइए ऐसे शख्सियत पर जिसको कुर्बानी के वक्त भी फिक्र है, को अपने रब के सामने सजगे की फिक्र है कि कैसा मुँह दिखाओ अपने रब को। यह है उमर फारूक। अब लोग समझ गए अमीरुल मोमिनीन अब नहीं रहेंगे, अब इनका वक्त आ चुका है। यहाँ पर अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या कहे, अब्दुल्ला को बुलाओ, मेरे बेटे को बुलाओ। उन्हें बुलाया गया, कहा ऐ मेरे प्यारे बेटे, जाना और माँ से कहना, यानी मेरी माँ आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, जो उन्हें माँ नहीं माना वो इस्लाम में नहीं है, उनसे कहना कि उमर बिन खक्काब, यहाँ पर उन्होंने अमीरुल मोमिनीन नहीं कहा क्योंकि अमीरुल मोमिनीन कह के को आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिल्कुल उन्हें इजाज़त देगी कि, कहा यह कहना उमर बिन खक्काब एक रसूल का साथी है और वो चाहता है कि दुनिया में वो अबू बकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा, क़यामत के दिन भी उठाए जाऊँ को रसूल अल्लाह के साथ उठाए जाऊँ। मेरी ये ख्वाहिश है कि मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू दफनाया जाए, अगर आपकी इजाज़त हो तो मुझे यहाँ दफन किया जाएगा। यह है अमीरुल मोमिनीन कितने सादगी से है। जब उनका बेटा अब्दुल्लाह इब्न उमर माई के पास पहुँचे, माई को कहा तो माई ने रोके हुए कहा मैंने को ये सोचा था ये जगह मेरे लिए है, पर मैं आज अपने ऊपर खक्काब के बेटे उमर बिन खक्काब को फौकियत देती हूँ, इस जगह पर उमर बिन खक्काब गफन होंगे। मैंने ये सोचा था एक जगह मेरे सोहर है, एक जगह मेरे बाप है और मैं भी हो जाऊँगी यहाँ पर, लेकिन मैं फौकियत उमर को देती हूँ। कैसी कुर्बान जाइए उस औरत पर
جب کتنی افضل خبر ہے وہ کہ رسول کے بازو کی خبر دوسروں کے لیے چھوڑنے کے لیے تیار ہے کہ ان کی خواہشیں نہیں پوری کی جائیں گی. سبحان اللہ, کیا ماں ہے, کیا صحابی ہے یہ لوگ. خوشی سے رسول عمر بن خطاب کے پاس یہ خبر گی گئی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے مائی کو شکریہ ادا کرنا میرے کو آپ سے, ان سے جزاک اللہ خیر کہنا. کتنے اخلاق کے اونچے لیول پہ کے صحابہ کرام. یہاں پہ ایک اور واقعہ, ایک آدمی عمر بن خطاب کی عیادت کرنے آیا. کیا کرنے آیا؟ ملنے آیا. آخری لمحات پر ہے, پیٹ میں جو جا رہا ہے وہ باہر آ رہا ہے, خون بہہ رہا ہے, اب بالکل ملک الموت ان کی وہ قبض کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہے. اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کا محبوب بن کا اللہ کے رسول کا محبوب ساقی, امت کا دوسرے نمبر کا خلیفہ, امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسے کہ وہ جب جانے لگا اسے کہا رک جاؤ. کیوں روکا اسے؟ کیوں روکا؟ سوچنے والی بات ہے. عمر بن خطاب نے کہا اپنے آزر کو اوپر کرو, آزر یعنی اپنے پین کے پیچوں کو اوپر کرو. کیوں؟ تمہارے جو پیچے نیچے سے تم جہنم میں جاؤ گے, اور پیچے اوپر کرنے میں اللہ سے تقوا بھی ہے اور تمہارے کپڑوں کے لیے پاکیزگی بھی ہے. آخری لمحات میں ہے, موت ہے ان کے سر پر, اور فکر کیا ہے؟ پیچے اوپر کرو, سنت کی مخالفت نہیں برداشت کر سکتے. روح قبض ہو گئی ہے پھر بھی کہہ گئے اپنے پیچوں کو کخنوں سے اوپر کرو, یہ اللہ کے یہاں بہکر ہے, تقوے کے لحاظ سے بہکر ہے, اللہ کا خوف کرو. اور آج ہمارا یہ معاملہ ہے, نماز میں پیچے موڑ گئے جا کے اس کے بعد قلبوں کے نیچے سے پیچے باہر آ کے جیسے پوری زمین صاف کر کے چل رہا ہے. ماشاء اللہ آج ہمارے ماحول میں دیکھا جائیں گا اگر جھاڑو گینے کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے پیچے جھاڑو گے کے بھی چلتے ہیں. افسوس کا مقام ہے, جو صحابی رسول اپنے موت کے وقت بھی اس کی فکر کر رہا ہے, رسول کی بات چھوڑ گئی ہم نے, صحابہ کی بات چھوڑ گئی, اور پھر کہوے ہے عمر بن خطاب سے ہمیں محبت ہے, اس کے صحابی سے ہمیں محبت ہے. محبت ہے کو عمل بھی کو کرو, فجر میں کو کھو, ظہر میں کو کھو, ظہر عصر کو پڑھو, مغرب پڑھو, عشاء پڑھو, فجر سونے میں جا کے, ظہر کو آفس میں چل رہا کیا, عصر واپسی میں چل رہا کیا, باہر گھومنے میں جا کے, مغرب کا کیا کہنا, تین رکعت کا اس لیے سج کے مانگ مار کیوں کہ ہے, اور عشاء کو ہمارے کی وی سیریلوں کا قائمہ اور کھانے کا قائمہ, چلے گئی نماز. اور یہ اپنے آخری لمحات میں بھی نماز کی فکر ہے, قربان جائیے ایسے صحابہ پر جو سنت کی فکر میں گبے ہوئے ہے موت کے وقت میں بھی, کیا ہے وہ شخص پیچھے اوپر کر لے, کخوے کے لحاظ سے یہ بہکر ہے. اس کے بعد آخری لمحات میں جب تھے اس وقت دعا کر کے ہے اے اللہ اے کاس. کون کر رہا ہے یہ دعا؟ امیر المومنین عمر بن خطاب, جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے معراج کی رات میں جب گیا تو جنت میں تمہارا ایک محل دیکھا جس کے باہر ایک حور بیٹھی ہوئی ہے جو نگی کے پاس تمہارا انتظار کر رہی ہے, جس کے لیے حور انتظار کر رہے, جس کے محلہ بنے ہوئے ہیں, جس کا مقام وہ ہے جو اسرے میں بس سراق میں ہے, زندگی میں جنت کی بسار کی گی گئی, جنہیں رسول اللہ نے کہا مجھے سب سے محبوب عائشہ ہے, اس کے بعد ابو بکر ہے, پھر عمر ہے. اتنے محبوب انسان کی یہ خواہش ہے, یہ خواہش ہے اے کاش میرا حساب و کتاب پورا ہو جائے, خوف قیامت کا میرا حساب و کتاب پورا ہو جائے. اور رزلٹ کیا ملے پتا ہے آپ کو؟ دعا یہ کر رہے کہ آکاش میرا حساب و کتاب پورا ہو جائے, اور نتیجہ یہ ہو کہ میرا ثواب اور میرے گناہ برابر ہو جائے, بس اور کچھ نہیں چاہیے مجھے, اور کچھ نہیں چاہیے. اللہ سے رحم کی امید ہے کہ اللہ مجھے جب دونوں برابر ہو جائیں گے اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے گا. یار ان کے لیے کو جنت کے واقعے ہیں, ان کو کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی, پھر بھی دعا ہے اللہ بس برابر کر کے اکول میں لا کے میرے اعمال کو. اور کہتے ہیں کہ مجھے خوف ہے کہ جہنم میں سب سے آخری نکالے جانے والا مسلمان ہوں گا تو وہ میں ہوں گا, اور جنت میں سب سے آخری میں میں گالا جاؤں گا جنہیں سب سے چھوٹی جنت ملیں گی. یہ عمر بن خطاب جن کے لیے محلوں کے وعدے ہیں ان کی یہ خواہش ہے. اور آج ہمارا معاملہ کو بالکل پچھڑا ہوا ہے, آخری وقت بھول چکے ہم اللہ میں کافر گئے, آخری وقت بھول چکے نمازوں کو, بھول چکے سنت کے رسول کو, بھول چکے. اب بس یہ ہے رسول سے محبت ہے, ان کے صحابہ سے ہمیں محبت ہے. اللہ ہمیں گائک گے کہ ایسی انگی محبت نہیں ہونی ہمیں, ان کی پیروی میں اصلی محبت ہے. جب ہم صحابہ سے محبت کریں گے, ان کے طریقوں پر چلیں گے تو رسول سے محبت ہوں گی, جب رسول سے محبت ہوں گی کب جا کے ہم اللہ سے محبت کر سکیں. ایسی محبت ہے عمر بن خطاب کی,
इतना खौफ आखिर का कि बस हिसाब और किताब बराबर हो जाए को मेरे लिए काफ़ी है, मुझे ना बढ़ाना है ना कम करना है, बस बराबर हो जाए, कुछ नहीं चाहिए। अल्लाह इन्हें आला से आला मकाम का फरमाए जन्नत में। इसके बाद आखिरी नसीहत और वसीयत उमर बिन खत्ताब की, कुछ नसीहत की और कुछ वसीयत की है। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या कहे, मेरे कफन पे ज़्यादा खर्च मत करना, जो कफन जिसमें उन्हें लपेटा जाएगा, जिस जो आखिरी लिबास है हमारा, कितने भी अच्छे कपड़े पहन लो, हज़ारों के कपड़े पहन लो, पर पहनना को एक सफ़ेद रंग का लिबास ही है हमें खबर में जाने के लिए, एक पहनना को बगैर सिलाई का सिला हुआ कपड़ा ही है, उसी में हमें लपेट का खबर में उकारा जाएगा। कह गए है कि मेरे कफन पे ज़्यादा खर्च मत करना, क्यों, अगर मैं अल्लाह मुझसे नाराज़ होगा तो भारी से भारी कफन मुझे फ़ायदा नहीं दे सकता, और अगर अल्लाह मुझसे राज़ी होगा को अल्लाह मुझे लिबास जन्नत में से पहनाएंगे। सुभान अल्लाह, क्या इंसान है ये कि यहाँ पर भी आखिर की फिक्र है कफन के लिए कि ज़्यादा खर्च मत करना। और हमने पहले अबू बकर सिद्दीक़ का भी ये कहा, उन्होंने कहा का नवे कपड़ों की ज़्यादा जुगत जिंगों को है, मुर्गों को पुराने कपड़ों में लपेटा जाएगा। कैसे सहाबा है ये, मर के वक्त भी पुराने लिबास में लपेटो, कैसा भी लपेटो, और ख्वाफ को यह है कि अल्लाह के सामने हम कैसे जाऊँ, मैं क्या मुँह लेकर जाऊँ, मैंने को अपनी फजर की नमाज मुकम्मल नहीं की, हमारे को याद है हमने को फजर की नमाज पढ़ी नहीं, हम कैसे अल्लाह के सामने जाएंगे। फजर की नमाज कितने महीनों से नहीं पढ़ी, रमज़ान के बाद से कितने महीने गुजर गए, पढ़ी हमने 6 महीनों में, 4-5 महीने हो गए फजर की नमाज नहीं पढ़ी। अब हम जब पढ़ेंगे, जब रमज़ान आ जाएंगे, जब हम फजर के लिए उठेंगे। और ये वो इंसान है जो फजर की नमाज में काका जा रहा है और फिर भी फिक्र है कि अल्लाह के सामने मैं कैसा जाऊँ, मैंने को फजर की नमाज मुकम्मल नहीं की, कैसे सहाबा है ये। दूसरी वसीयत, मेरी खबर को ज़्यादा चमक बनाना, मतलब ज़्यादा बगी खुली खबर मत बनाना, अगर अल्लाह मुझसे नाराज़ होगा तो बगी से बगी खबरें मेरा कुछ भी फ़ायदा नहीं दे सकेंगी, वो खबरें मुझे गवा की जाएंगी, और अगर अल्लाह मुझसे राज़ी होगा कुछ छोटी सी छोटी खबर मेरे लिए बहुत बड़ी हो जाएगी। सुभान अल्लाह, खबर की भी फिक्र है, खबर आखिर की पहली मंजिल है, इसे जिसने पार कर लिया वो सब पास हो गया, उसको फिक्र की जरूरत नहीं है, और इस खबर की पहली मंजिल को जिसने फेल कर लिया उसके लिए जहन्नम की आग है। अल्लाह हम पर रहम फरमाए, अल्लाह हमें गायक का फरमाए, आमीन। कैसे सहाबा है, खबर को भी बड़ा बनाने की इजाज़त नहीं दिए गए। आज हमारे पास खबरों का भी ये हाल है, खबरें आलीशान होनी चाहिए, उसमें फक्कर नहीं होनी चाहिए, नीचे एकदम स्लिम खबर होनी चाहिए, स्लैब वो कभी भी, उसके बाद मिट्टी काली जाएंगे, उस पर मेम्बर का गुम्बद और कुब्बे बनाए जाएंगे, उसको मजबूत बनाया जाएगा। और यहाँ पर उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या कह रहे, मेरी खबर को बगी और खुशागा मत बनाना, अगर अल्लाह मुझसे नाराज़ होगा तो ये भी मुझ पर छोकी पड़ जाएंगी। सुभान अल्लाह, कैसी सीरत है इन लोगों की। फिर आखिरी नसीहत ये फरमाई, मेरा जनाजा जल्दी से लेके चल जाना, जल्दी कह जाकर हूँ मैं जनाजे को। इसके अंदर क्या वाक्य है मैं आपको बका का हूँ, मेरे जनाजे को जल्दी से कया करो, क्यों कह रहे हैं उमर बिन खत्ताब। इसी में उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह मुझसे राज़ी होगा तो मैं अपने अंजाम को पालूंगा, मैं अल्लाह की जन्नतों में चला जाऊँगा, और अगर अल्लाह मुझसे नाराज़ होगा तो ये बहकर है कि तुम अपने में से सबसे बुरे इंसान को जल्दी से खबर में फेंक डालो। क्या इंसान है, अल्लाह से खौफ भी है, उम्मीद भी है कि अल्लाह अगर मुझसे राज़ी होगा ना, मुझे अल्लाह जन्नत को मेरे आखिर फरमाएंगा, और अगर अल्लाह मुझसे नाराज़ होगा, मैं गुनाहगार हूँ, मैं अगर बुरा इंसान हूँ तो मेरी लाश को, मेरे जनाजे को जल्दी से खबर में फेंक डालो, अपने ऊपर से बोझ उठा डालो। सुभान अल्लाह, कैसे इंसान है, और कहा मेरे जनाजे के साथ एक भी औरत नहीं चलेंगी, कोई औरत जनाजे में नहीं जाएंगी, कब्रिस्तान में भी कोई औरत नहीं जा सकती, इस्लाम में औरत भी कब्रिस्तान में नहीं जा सकती, गगा को फिर गोई की बात है। हमारे गगा का बड़ा बुरा आलम है, देखने को ये मंजर मिल के है, मुजावेग उनके ऊपर वो मोर के पंखड़ियाँ मारका है, और ये उसके सामने यूं यूं करके मांग के गुआए, उनसे जो मर चुके हैं, जो कुछ नहीं सुन सके, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह नहल 16:20 और 21 में कहा जिनको ये लोग पुकार के हैं वो लोग मुर्गा है, ये खुद बनाए गए, ये नहीं जान के कब उखाए जाएंगे, कुछ नहीं सुन सके ये लोग, और उनके सामने आ करके गुआ मांग के
अरे वैसी गुआ मांगने का को हक अल्लाह से है कि अल्लाह हमारे गुनाह माफ फरमा। गो गो कर अल्लाह के सामने हमें गुआ मांगना है, और हम मुर्गों के सामने गुआ मांग के खबरों में मांग के गुआ। चलिए एक को बात खीर की खबरों का के। अभी हमारे 10 मुहर्रम गई, एक हम का सागंज पे सवारी बैठी हुई थी, वहां से मैं गुजर हुआ तो मैंने ये कहा कुछ किंचा गौर किया, एक जेंट्स बैठे हुए कि वहां पे हो सकता मुजावे के क्लीन सेफ पैचे कखनों से नीचे उन्होंने बैठे हुए कि वहां पर, और वो जो आके की सवारी से जिसे फूल से सजाया गया पका नहीं कैसे बनाया जाका, उसके सामने ऐसी गुआएं मांगी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, क्या उम्मा कंघकार में है, अंगी हो चुकी है उम्मा कंघ विश्वासों में। वो सवारी आगे फूलों से 100 रुपये के फूलों से बन की हो उससे मांग रहे हम। ऐसी क्या चीज है जो हमारा रब हमको नहीं दे सकता, और हमें 1000 और 2000 रुपये की सवारियों से जिनका इस्लाम में कोई वजूद नहीं उनसे मांगने की जगह का। अस्तग़फ़िरुल्लाह, हम कैसे अंधविश्वास में पड़े हुए, कितने हम इस्लाम को बदलने की कोशिश में। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु सही कहा का, जब इंसान जिंदगी उस तरीके से नहीं गुजारा जैसे उसका मजहब है तो मजहब को बदलने लगता है। हमने मजहब को बदला, अगर मजहब को बदलने वाले का अंजाम आखिरत के दिन हौज़े कौसर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कौसर का पानी नसीब नहीं पिलाएंगे। सुभान अल्लाह, जो दिन में एक भी नवी चीज़ बनाकर, सुभान अल्लाह, और आज हम उसमें आंखें गिरे हुए हैं, और बोलने वाला सारे जमाने का जाहिल है, उसे रोकने वाला सबसे बुरा इंसान है, ये गुस्काख के रसूल है, गुस्काख के आले बैक है, गुस्काख के साहबा है, गुस्काख के इस्लाम है, ये लोग जो रोक का है। अल्लाह में कौफीक दिए। उसके बाद उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गफन किया गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये एक शुजाअत का बहादुर, एक ऐसा इंसान जिसने आखिरी दुनिया को फतह कर लिया, वो इंसान के आखिरी लम्हा के आखिरी लम्हा में क्या फिक्र है, नमाज मैंने मुकम्मल कर ली है क्या, और दूसरी फिक्र पैचे ऊपर करो इसमें अल्लाह का कहवा है, तीसरा मेरा कफन पे ज्यादा खर्च मत करना, चौथा खबर मेरी बड़ी मत बनाना, और पांचवा आखिरी अगर मैंने मेरी जनाजे को जल्दी लेके चलो, जल्दी जल्दी लेके चलो मैं अपने अंजाम को पा लूँ, और सबसे अहम कि अल्लाह से गुआ है कि बस अल्लाह मेरे अमाल को बराबर कर दे, ये बहुत बड़ी अहम चीज़ है मेरे लिए। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस वक्त शहीद किए गए उनकी उम्र 63 थी, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त 63 थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जिस वक्त वफाक पाए कि उस वक्त उनकी भी उम्र 63 थी। सुभान अल्लाह, क्या मोहब्बत है, सेम एज में वफाक पा गए, अल्लाह ने कैसी उन्हें मौत दी कि सेम एज पे एक साथ तीनों भी कफन, एक ही उम्र के लोग पूरे एक ही जगह कफन। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कैसा इनका मकाम किया, और इनको गफनाने वाले लोग थे अली, उस्मान, कलहा, सईद बिन अबी वक्कास, अब्दुल रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन। इन लोगों ने इस नूर के चश्मे को, इस बहादुर के शुजाअत के चश्मे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में गफन किया, और इस अजीम खलीफा को, इस अजीम खलीफा के चेहरे पर मुबारक मिक्की गाल के उन्हें छुपा दिया गया हमेशा के लिए। अल्लाह से गुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की कॉफी का फरमाए, और हमें एक ऐसा खलीफा नसीब फरमाए जो उमर बिन खत्ताब की सीरत पर चलने वाला हो, जो इस्लाम को लेकर आगे चले, वो नहीं जो इस्लाम को बदनाम करे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वअलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।